क्या आप भी अपने रिंगटोन की वॉइस चेंज करना चाहते हैं तो आपको आ जाना है सबसे पहले सेटिंग पर आके सेटिंग को क्लिक करेंगे। उसके बाद आएंगे दोस्तों साउंड पर, इस साउंड पर आना है तो साउंड पर क्लिक करेंगे। साउंड पर क्लिक करने के बाद आपके ने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा, आपको आएगा नोटिफिकेशन टर्न, तो इस पे आ जाना है। तो यहाँ से आप लोग चेंज कोई सा भी लगा सकते हैं, देख सकते हैं कोई सा भी लगा सकते हैं। तो आपसे यही निवेदन करना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें।